Hi guys, so today we are doing eyeshadow palette declutter and it's going to be a long one. So grab something to eat and drink and enjoy the video. We are going to go through my eyeshadow palettes. There are two drawers in which I've got eyeshadow palettes. I've divided them into two. Ye wala jo drawer hai, isme sare high-end expensive luxury palettes hain. And iske niche jo hai, usme I've got the cheaper and like mid-ranges one. So ye wala is drawer se pehle start karte hain, kyunki most of the palettes I'm gonna keep from this drawer. And I will obviously discard and declutter some of the cheaper palettes to get more space, because I've got so many palettes that are on my wish list. So let's get into this video. लेट्स गो थ्रू ब्रांड वाइज. सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं शार्लेट टिल्बरी के पैलेट, क्योंकि मुझे अक्सर यहाँ पे मतलब काफी नजर आ रहे हैं. दिस इज द पैलेट विच इज डार्जिलिंग डायमंड्स लग्जरी पैलेट ऑफ पॉप्स. आई एम गोना कीप, और इसको ऑल दो मैंने बिल्कुल यूज नहीं किया, बट आई एम अ कलेक्टर ऑफ शार्लेट टिल्बरी मेकअप प्रोडक्ट्स एंड आई एब्सोल्युटली लव दिस. एंड आई नो कि मैं इसको यूज करूंगी आगे कंपेरिजन में या जिसमें भी है. नेक्स्ट वन इज दिस हॉलीवुड फ्लॉलेस फिल्टर लग्जरी पैलेट, एंड आई एम नॉट श्योर कि मैंने यूज किया कि नहीं ये भी नहीं यूज किया. बहुत प्यारी रेंज है इसमें से. ये आई एम नॉट श्योर कि ये वाला कलर मैं यूज करूंगी शेड या नहीं, बट आई एम डेफिनेटली गोना कीप एंड यूज दीज थ्री शेड्स. सो इट्स अ कीप. नेक्स्ट आर दीज टू क्वाड्स. ओह माय गॉड, एग्जैजरेट आईज बिगर ब्राइटर आई फिल्टर, एंड इट्स दिस शेड. ऑल्दो दिस इज बिट लाइटर, बट लेट्स सी कि अभी फिलहाल इस डिक्लटर में ये तो रह रहा है, बट लेट्स सी आगे वाले डिक्लटर्स में मैं क्या करती हूँ. Then comes this Desert Haze palette of mattes, and I have definitely used this palette and I absolutely love this because ये traveling purpose के लिए बहुत अच्छा है. जब आपने हल्का फुल्का मेकअप करना होता है और आपने ये टोन्स यूज करनी होती है, सो इट्स अ कीप. उसके बाद आता है दिस वन विच इज पिलो टॉप ड्रीम्स लग्जरी पैलेट, एंड इसको भी मैंने काफी यूज किया हुआ है. दिस इज वन ऑफ माई फेवरेट क्वाड फ्रॉम शार्लेट टिल्बरी, एंड इट हैज गॉट सम ब्यूटिफुल टोन्स. इट्स अ कीप. This is the last quad. It's a Pillow Talk luxury palette, and ye bhi I'm not sure ki maine use kiya hai nahi. Let's see, ye exactly uski tarah ek palette jo main abhi dikha chuki hu, us tarah ka ye like light tones hai. I think I'm gonna declutter this one. Yes, I think I'm gonna declutter this one. Is this easy eye palette from Charlotte Tilbury, and ये भी बहुत प्यारी tones हैं, और बहुत like मैं हल्का glamorous makeup करना हो तो ये tones बहुत प्यारी लगती हैं. I am keeping this one. Next comes the bigger palette from Charlotte Tilbury, and this is the Pillow Talk Intense Eye Palette. और ये भी बहुत प्यारी tones हैं, और like आपको brighter tones से lighter tones तक सब range में मिलता है colors. And I just love this palette. This packaging is really nice, so I'm keeping this. Charlotte Tilbury ke bigger palette mein mere paas ye bhi hai, which is the Instant Eye Palette Smoky Eyes and Forever. Aur iski color story thodi different hai, aur like isme green tones and purple ek shade and black tones bhi aati hain. So we got versatility here, and I just love this palette, and I'm definitely gonna keep this. I think that's it for the Charlotte Tilbury. Ek palette mein bas aur hai. Now let's move towards the Viseart palettes. I've only got two Viseart palettes, and these are the ones. Mere paas ek praline hai aur ek lilac hai. Zyada tones. Ye thoda cool tone palette hai. Ye bhi cool tone hai, but like brownish mein aata hai, thoda grayish pink mein aata hai. Mujhe ye wala palette bahut pyara lagta hai. I just loved using these shades, and ye wala maine itna use nahi kiya. It's a bit lighter, so I think I'm gonna keep this one and gonna get rid of this one. Yes. शार्लेट टिल्बरी का मेरे पास एक यहाँ पे क्वाड भी पड़ा हुआ है. आई डोंट नो यहाँ पे क्यों, ये सिंगल वाले में नहीं है, बट आई एम कीपिंग दिस. इट्स आई थिंक इन द शेड शैम्पेन आइस टू मेसमराइज. इट्स रियली गॉर्जियस एंड इजी टू यूज. आई विल क्विकली गोइंग थ्रू माय हुदा ब्यूटी आई शैडो पैलेट्स, एंड जो कि अच्छे खासे मैंने कलेक्शन इनकी भी जमा की हुई है. दिस इज द टॉफी ब्राउन पैलेट. ये उनकी ऑब्सेशन रेंज में से है, एंड ब्यूटीफुल कलर स्टोरी ब्यूटीफुल पिगमेंटेशन. इसके मुझे शाहूदा ब्यूटी के टेक्सचर्स बहुत प्यारे लगते हैं. सो इसको भी जस्ट फॉर द सेक ऑफ कलेक्शन आई एम कीपिंग इट. और मेरे पास आई थिंक अभी येलो में मेरे पास इतना कोई नहीं पड़ा हुआ, सो आई एम कीपिंग दिस वन. दिस इज फ्रॉम देयर वाइल्ड ऑब्सेशन रेंज, एंड इसकी पैकेजिंग इज रियली गॉर्जियस. लाइक डबल इफेक्ट है. इसमें भी बहुत प्यारे शेड हैं, बहुत यूनिक कलर स्टोरी है. यू गॉट सम ऑरेंज, सम पर्पल, रेड स्टोन्स, सो इट्स अ कीप एज वेल. सैंड हेज पैलेट. इट इज प्रिटी, बट आई विल सी. इसको मैं थोड़ा सा और टाइम देती हूँ, बट आई थिंक इट्स इन माई मे बी लिस्ट, सो विल सी. देन कम्स अनदर वाइल्ड पैलेट, और
ये बहुत प्यारा पाइथन शिवा की इफेक्ट देता है. इट हैज गॉट सम ब्यूटीफुल शेड्स. कुछ शेड्स जो इसमें मैट हैं वो थोड़े से पैची हो जाते हैं, बट ओवरऑल इट्स नाइस वन. हुदा ब्यूटी कैश शैडो पैलेट्स बहुत अमेजिंग होते हैं. देन अनदर वाइल्ड ऑब्सेशन पैलेट विच इज इन जगुआर, और दिस इज वेरी नाइस बट सेम कि थोड़े से शेड्स पैची होते हैं, बट लाइक आई एम कीपिंग दिस वन फॉर नाउ. अनदर आई थिंक नाइन्थ हैंड पैलेट इज दिस कोरल ऑब्सेशन. इसको मैंने बहुत पहले लिया था बट इसको कोई इतना खास यूज नहीं किया, सो आई थिंक इट्स टाइम टू पार्ट वेज विद दिस वन एंड आई एम गोना गेट रिड ऑफ दिस वन. कमिंग टुवर्ड्स द बिगर पैलेट्स ऑफ हुदा ब्यूटी, आई थिंक आई हैव गॉट फाइव. यस, सबसे पहले है हुदा ब्यूटी की डेजर्ट डस्क पैलेट. इसमें भी मैंने बहुत थोड़े शेड्स जो है ऐसे के यूज किए हैं, बट आई थिंक ये मुझे किसी को दे देना चाहिए जिसको प्रॉपरली यूज करे. सो आई थिंक आई एम गोना गेट रिड ऑफ दिस वन. ऑल्सो गोइंग टू गिव अवे दिस पैलेट. दिस इज अ रोज गोल्ड रीमास्टर्ड पैलेट एंड इसके बहुत प्यारी कलर स्टोरी है, बहुत प्यारे शेड्स हैं. आपको लाइक अगर नॉर्मल तैयार होना है तब भी आप इस पैलेट को यूज करके यूज कर सकते हो, और अगर इफ यू वॉन्ट अचीव अ ग्लैम लुक दिस इज द बेस्ट पैलेट टू यूज. सो क्विकली कमिंग टूवर्ड्स अनदर बिगर पैलेट फ्रॉम हुदा ब्यूटी इज दिस न्यूड पैलेट, और आई जस्ट लव दिस पैलेट. इसमें शेड्स शिमर बहुत प्यारे लगते हैं. अब तो इसके बहुत ज्यादा ड्यूब्स हर छोटे ब्रांड ने खोले हैं, बट ये बहुत प्यारा पैलेट था. इसकी बहुत प्यारी पिगमेंटेशन है एंड द शेड्स आर रियली नाइस. आई एम कीपिंग दिस वन. These two palettes from Huda Beauty और दोनों में रख रही हूँ. This one is the naughty palette और इसकी बहुत grungy dark tones हैं. मुझे texture ना Huda Beauty के palettes के बहुत प्यारे लगते हैं. So I'm just keeping this one. And next one is my favorite palette from Huda Beauty. It's the Mercury Retrograde palette and it has got some beautiful shades and the color story is really nice. I just love these purple tones, these pink tones. So definitely a keep. This is the best palette that I've used from the brand Huda Beauty. Yeah, keeping it. Now let's move towards the brand Natasha Denona. I think mere paas 2 or 3 iske minis, I'm not sure. So these are the 2 minis that I've got from the brand. Bahut bahut pyari pigmentation, bahut pyara formula hai is brand ka, and these 2 are really good for traveling purpose, so keeping both of these. इस पैलेट को मैंने अभी अपने एवरीडे मेकअप ड्रॉअर में से निकाला हुआ है, हुदा ब्यूटी का रोज क्वार्ट्ज पैलेट, एंड आई हैव केप्ट दिस इन माय एवरीडे मेकअप ड्रॉअर क्योंकि एवरीडे पे मुझे ये न्यूट्रल टोन्स, कूल पिंक टोन्स बहुत प्यारी लगती हैं. सो ऑब्वियसली गेटिंग कीपिंग दिस पैलेट. I have got 3 bigger palettes of brand Natasha Denona jo ki thode se dirty hain. This one is the glam palette. This is my absolute fave. Like if you consider a neutral tone palette and if you wanna go for a neutral tone shades, just buy this beauty. This is so nice. The formula is Chef Kiss and yeah, this is obviously definitely a keep. Now next one is this retro palette. Iski bhi bahut pyari color story hai. Cool tones mujhe zyada attract karti hain, so I just love this. Maine isko tha yada use nahi kiya, but like I would love to play more, especially in the spring and summer season. Keep. Last one is this bronze palette and this was on my wish list for so long. And I just love these shades. I'm obsessed with it. Aur ye fall ke liye bahut pyara palette hai. So yeah, keep. Now moving towards Patrick Ta palettes, I've got 2 of these palettes. The first one is the volume 1 and the volume 2. I've got both of these. And so this is the volume 1. एंड इसको भी मैंने बहुत यूज़ किया हुआ है क्योंकि इसकी न्यूट्रल टोन्स हैं एंड आई जस्ट लव न्यूट्रल टोन्स. एंड दिस इज द वॉल्यूम 2. आई हैवंट यूज्ड द वॉल्यूम 2 दैट मच. इसकी थोड़ी रोजी टोन्स हैं एज यू कैन सी, बट वॉल्यूम 1 इज माई एब्सोल्यूट फेव. आई एम कीपिंग बोथ ऑफ दीज. नाउ कमिंग टूवर्ड्स द बेसिक पोर्शन ऑफ माई कलेक्शन विच इज पैट मैकग्राथ लैब्स आई शुड पैलेट, और इसको मैं कहीं नहीं दे रही. स्टार्ट करते हैं मिनिएचर से. इसका दिस वन इज इन माय मेबी, बट द शेड्स आर ऑब्वियसली वेरी ब्यूटीफुल. दिस इज अ सबलाइम पैलेट और बहुत गॉर्जियस ग्लिटरी शेड्स हैं. लाइक इट जस्ट मेल्ट इनटू योर स्किन. आई जस्ट लव द फॉर्मूला ऑफ पैट मैकग्राथ आईशैडो पैलेट्स. वेरी वेरी नाइस. कीपिंग इट. क्या करेंगे, खोल के दिखाएं. ओके, लेट्स जस्ट ओपन दीज वन बाय वन. एंड दिस इज द आई थिंक Which palette is this? This is the Utopian Dreams palette. And ये मेरा Utopian Dreams, a very beautiful palette. But as you can see, I haven't used it that much. But I am keeping this one. This is this Divine Rose palette. And I am obviously keeping this one as well. And it has got some beautiful pink tones.
एंड आई जस्ट लव फेवरेट फ्रॉम द ब्रांड इज दिस ब्रॉन्ज सेडक्शन और ये मुझे बहुत अच्छा लगता है बट लाइक इसमें थोड़ा सा एक जो शेड है वो थोड़ा सा क्रैक्ड है बट दिस इज रियली नाइस बट आई डोंट नो ये थोड़े चंकी पैलेट्स हैं तो यू डोंट हैव यू लाइक यू कांट कीप कैरी देम अराउंड सो दैट्स व्हाई मैंने इनको इतना यूज नहीं किया बट आई थिंक आई शुड बेटर स्टार्ट यूजिंग देम नाउ बिकॉज दीज शेड्स आर ब्यूटिफुल कीपिंग इट लास्ट मदरशिप पैलेट दैट आई गॉट इज दिस डिवाइन रोज 2 एंड दिस इज ऑल्सो दिस एक्सक्यूज द डर्टी ड्रॉअर नाउ वी आर लेफ्ट विद 2 मोर ऑफ पैट मैकग्रा पैलेट्स एंड दिस वन इज द बर्जिटन वन और मुझे बर्जिटन सीजन बहुत अच्छा लगा था आई एम कीपिंग दिस वन आई जस्ट लव दिस दीज शेड्स सो कीपिंग दिस वन ओ माई बॉडी पता नहीं कौन सा शेड यहाँ पे गिरा हुआ जस्ट नीड टू क्लीन दिस वन बट इट्स अ पैक सो बच गए दिस इज द मदरशिप मेगा सेलेस्टियस पता नहीं कौन सा नाम है बट लाइक दिस शेड्स आर वेरी प्रिटी और बहुत प्यारा कलर स्टोरी है इट्स अ चंकी पैलेट बट द शेड्स आर रियली नाइस एंड आई एम कीपिंग दिस वन इस पैलेट ने मेरा ड्रॉअर सारा गंदा किया हुआ है क्योंकि इसमें एक शेड है जो कि टूटा हुआ है दो शेड ऑब्वियसली सो आई थिंक इट्स टाइम टू पार्ट वेज विद दिस पैलेट ऑब्वियसली बट ओ माय गॉड मेरे हैंड्स बट मुझे पैकेजिंग इसकी बहुत क्यूट लगती थी एंड द शेड्स द पिगमेंटेशन द फॉर्मलाइज इज रियली नाइस ड्रिंक सम मोर मार्क जेकब्स प्लीज कम बैक साजिया बेवरी हिल्स का दिस पैलेट व्हिच इज नुए पैलेट एंड दिस इज ब्यूटिफुल बहुत प्यारे ग्रीन टोन्स हैं और मेरे पास कोई ग्रीन शेड्स का पैलेट नहीं है सो आई एम कीपिंग दिस वन एंड देन आई हैव गॉट ओनली वन पैलेट फ्रॉम द डियोर एंड इट्स द 5 कुलेर कोचर पैलेट ओसीज और बहुत प्यारे न्यूट्रल टोन्स हैं जस्ट मेरी लाइकिंग की तरह सो आई एम कीपिंग दिस वन इस ड्रॉअर का लास्ट पैलेट है दिस सिडनी ग्रेस पैलेट व्हिच इन द नेम लव्स जर्नी एंड ये भी बहुत प्यारी न्यूट्रल टोन्स हैं और इस पैलेट में मुझे वो सारी टोन्स मिलती हैं जो मुझे लाइक एक न्यूट्रल आई लुक बनाने या स्मोकी आई लुक बनाने में होती है तो आई एम जस्ट गोना कीप दिस वन कमिंग टुवर्ड्स द सेकंड ड्रॉअर व्हिच इज माय मीडियम टू चीपर पैलेट्स लेट्स गेट इनटू इट दिस टाइनी मार्वल्स पैलेट by Mel Thompson जो कि अब नहीं लाइक जिनकी डेथ हो गई है बट आई एम कैन कीप दिस वन जस्ट टू कीप हर इन माई मेमरीज बट दिस इज वेरी प्रिटी नेक्स्ट आर दीज पैलेट्स फ्रॉम कैटकिन और इसका फॉर्मुलेशन इतनी खास नहीं है बट मैंने ये पैकेजिंग की वजह से और ये मुझे पी आर में आए गए थे तो रखे हुए हैं सो आई थिंक आई शुड गेट रिड ऑफ दीज या वो पैलेट्स बाय सिडनी ग्रेस लेट्स गो थ्रू दीज दिस इज अनब्रेकेबल बॉन्ड और ये बहुत प्यारा शेड्स हैं बहुत प्यारी कलर स्टोरी है एंड आई एम जस्ट कीपिंग इट या द नेक्स्ट वन इज दिस हेवन ऑन अर्थ पैलेट और ये भी बहुत प्यारा रिसेंटली इनकी लॉन्च है ग्रीन शेड्स बहुत प्यारे ऑलिव शेड्स बहुत ही जबरदस्त हैं कीपिंग दिस वन देन इज दिस रास्पबेरी किस पैलेट और इसकी भी ये शेड इज जस्ट unbelievable so pretty keeping it the summer days palette and ye bhi bahut pyara hai but don't you think they look alike let me just see very quickly what do you think no uske baad se green grace ka ye made for your brows ka I think ye brow palette hai jisme what shade I can use I think I can use this one but yeah abhi tak maine use nahi kiya but I think ye kisi ko shayad diya ja sakta hai सो इट्स मेबी फ्यू मोर पैलेट्स ये है जीसिया का पैलेट जो कि मैंने सिर्फ पैकेजिंग की वजह से रखा हुआ है द शेड्स आर ओकेश बट स्टिल कीपिंग इट बिकॉज़ आई लव दिस पैकेजिंग फिर है ओपीवी ब्यूटी का ये पैलेट जिसके टोन्स बहुत प्यारे हैं और दिस इज अ नाइस पैलेट सो आई थिंक इट्स मेबी ये किसी और को दिया जा सकता है कंसिडरिंग द नंबर ऑफ पैलेट्स दैट आई हैव आइकॉनिक लंदन का ये पैलेट मैंने बहुत प्लेस विद दिस वन ओके पिक्सी का ये पैलेट बहुत ही प्यारा है इसकी पिगमेंटेशन ये शेड्स शिमर शेड्स बहुत ही जबरदस्त है आई एम कीपिंग दिस वन देन आई हैव दिस ऑफरा पैलेट जो कि एक ही है मैं ऑलरेडी कुछ दे चुकी हूँ दिस इज ऑल्सो वेरी नाइस पर्पलिश टोन्स हैं एंड दीज आर कम्स माई फेवरेट पैलेट विच इज दिस मॉफी मेडिसिन बेयर पैलेट और इसका देखने में लगता है कि मारियो बी का है पैलेट बट दिस इज सो प्रिटी द शेड्स आर रियली नाइस द फॉर्मुला इज वेरी नाइस और ये मैंने बहुत ज्यादा यूज किया हुआ है इट डजंट लुक लाइक मैंने यूज किया बट लाइक आई जस्ट लव्ड दिस पैलेट सो कीपिंग इट कीपिंग दिस पैलेट फॉर द सेक ऑफ मेमोरीज दिस इज द मॉफिली जैकलीन हिल पैलेट वॉल्यूम 1 और ये मैंने अपनी शादी पे लिया था उसके बाद ही मैंने बहुत यूज किया बहुत दावतों पे बहुत ज्यादा घूमना फिरना किया तो ये पहन ये लाइक यूज किया पैलेट एंड सीरियसली इस पैलेट आपके पास ये पैलेट हो तो यू हैव गॉट इनफ पैलेट्स सो आई एम कीपिंग इट जस्ट फॉर द सेक ऑफ लाइक सेंटिमेंटल वैल्यूज आई एम जस्ट कीपिंग इट फॉर दैट पर्पज नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स द पैलेट्स व्हिच आई एम गोना डिक्लेयर एंड जस्ट गोना अरेंज दीज पैलेट्स हियर Uh,
स्टार्टिंग विद दीज पैलेट्स. दीज आर द पैलेट्स जिसके बारे में मैं श्योर हूँ कि मुझे पैलेट्स नहीं चाहिए. इनकी कलर स्टोरी मुझे बहुत कॉमन लगती है और ये पैलेट्स मुझे ज़रूरत नहीं है इनकी अभी इन माई कलेक्शन. सो ये टोटल पैलेट्स हैं 25. आई एम गोना गो थ्रू वेरी क्विकली गो थ्रू एवरी ईच ऑफ दीज पैलेट्स और मैं ये बताऊँगी कि क्यों ये पैलेट्स मुझे सही नहीं लगते या कलर स्टोरी बहुत कॉमन लगती है. ऑलरेडी मेरे पास इसका कि बहुत पैलेट्स हैं. सो लेट्स स्टार्ट. So the first one is from Ofra Cosmetics. It's the palette, it's their signature palette in the shade Symphony. Or I haven't used this once. Iski color story bahut pyari hai. Like ye do, this is these two are the shades jo aapke cut crease mein laga ke aap thoda effect depth effect de sakte ho. This is a shade jo aap center mein use kar sakte ho. And these two shimmer shades jisse aap eye look create kar sakte ho. This palette is beautiful. But I've got this in my luxury palettes as well. So that's why I'm gonna give this away to someone jo ki isko bahut use kare. So yeah. उसके बाद आता है ये एलिस प्लैश का आई शेडो पैलेट और ये मुझे किसी सब्सक्रिप्शन बॉक्स में मिला था. इसकी भी बहुत प्यारी कलर स्टोरी है. लाइक न्यूट्रल टोन पैलेट है और जिसको न्यूट्रल शेड्स पसंद है उसको ये पैलेट बहुत प्यारा लगेगा. मुझे मैंने ये बहुत यूज़ किया है और आई लाइक मुझे और भी बहुत सारे ऐसे पैलेट मेरे पास हैं कलेक्शन में जो कि इस तरह की कलर स्टोरी है न्यूट्रल टोन. सो आई एम गोना गिव दिस अवे. नेक्स्ट इज़ दिस कलर बॉम आई शेडो पैलेट वीवा ला लीव और इसकी कलर स्टोरी बहुत कलरफुल है. आई डोंट यूज दिस टाइप ऑफ कलर स्टोरी पैलेट्स दीज डेज सो दैट्स वाई एम रिजेक्टिंग इट बट दिस इज़ ब्यूटिफुल. दिस आर पैशन पैलेट फ्रॉम सप्रोफ इज़ ब्यूटिफुल. इसका भी यही है कि मैंने बहुत यूज़ किया है और ये शिमर शेड्स बहुत प्यारे हैं. लिटरली इतने प्यारे ब्लेंड होते हैं और ये फॉइल इट लुक्स लाइक फॉइल पैलेट है ये तो. ये भी बहुत प्यारा पैलेट है बट As I've told you, like, मेरे पास पैट मैकग्रैथ के पैलेट्स हैं जो कि सिमिलर हैं और वो लग्जरी में आते हैं. उनको तो मैं दे नहीं सकती. सो आई एम गोना गेट रिड ऑफ दिस वन. देन कम्स दिस रेवोल्यूशन द प्लास्टिक बॉय पैलेट और ये भी बहुत ही प्यारा पैलेट है. ये भी इसकी न्यूट्रल कलर स्टोरी है जिसमें ब्राउन रेडिश टोन्स आती हैं और दीज शिमर शेड्स आर टू डाई फॉर. आई हैवंट यूज दिस पैलेट और मेरी एक शॉप है ऑनलाइन जिसमें मैं सेकेंड हैंड लाइक यूज प्रोडक्ट्स और अनयूज प्रोडक्ट्स डिक्लटर करती हूँ. सो प्रॉब्ली गोना पोस्ट दैट ओवर देयर. सो आई विल शेयर द लिंक विद यू गाइस एज वेल. अगर आपने थोड़ी रीजनेबल प्राइस में कुछ मेकअप प्रोडक्ट्स लेने हैं सो यू कैन बाय. सो या दिस वन इज गोइंग बट इट्स ब्यूटिफुल. उसके बाद ये रेवोल्यूशन का पैलेट फिर आता है. आई थिंक इट्स फॉर एवर फ्लॉलेस. इसकी भी कलर स्टोरी बहुत मल्टी कलर्ड है. आप इस तरह की कलर स्टोरी से विंड लाइनर या अपना ग्राफिक आई मेकअप लुक बना सकते हो बट आई डोंट डू दैट मच. बट दिस इज गोइंग बिकॉज ऑफ दैट. बट इट्स द पिगमेंटेशन ऑफ दीज शेड्स आर ब्यूटिफुल. सो यू कैन ऑल्सो बाय दिस और चेक ऑन माई स्टोर कि मैं इसको डिक्लटर वहाँ पर करूँगी. सो या दिस इज गोइंग अवे. नेक्स्ट इज़ दिस बेरी एम आई शेडो पैलेट जो कि न्यूट्रल कलर स्टोरी है बट इसकी पिगमेंटेशन ये क्रीम शेडोज हैं बेसिकली और इसकी पिगमेंटेशन इतनी मुझे खास नहीं लगती. सो जस्ट बिकॉज ऑफ दैट रीजन दिस वन इज गोइंग. देन कम्स दिस मॉर्फी पैलेट बाय जैकलिन हिल्स. इट्स द वॉल्यूम 2 और ये मैंने बहुत शौक से लिया था बट इसको मैंने कभी यूज़ नहीं किया. आई डोंट नो वाई बट आई थिंक ये थोड़ा कलर स्टोरी भी उस लिहाज से वार्म टोन्स हैं ज़्यादा और ये पर्पल टोन्स पिंक टोन्स मैं यूज़ नहीं करती. सो जस्ट बिकॉज ऑफ दैट रीजन आई एम गोइंग दिस अवे गिविंग दिस अवे. बट इसका वॉल्यूम 1 भी मैंने यूज़ किया था जो कि मैंने स्टार्टिंग में जब मेरी शादी हुई थी तब लिया था लेकिन उसको मैंने बहुत यूज़ किया. इसको मैंने बिल्कुल यूज़ नहीं किया. सो आई एम गिविंग दिस अवे एज वेल. नेक्स्ट कम्स दिस W7 पैलेट जो कि वार्म अप द हॉटेस्ट न्यूड्स पैलेट है और ये पैलेट बहुत बड़ा है. मेरे ड्रॉअर में लाइक ये फुल बहुत ज़्यादा जगह लेते हैं. इट्स वेरी चंकी और ऑनेस्टली स्पीकिंग आई हैवन यूज दिस बट देखने में कलर स्टोरी में बहुत प्यारा लगता है. दीज शेड्स आर लुक वेरी प्रिटी एंड इसका फॉर्मुलेशन डिसेंट ही लगती है. एज अ प्राइस वैल्यू प्राइस पॉइंट से ये ब्रांड काफ़ी रीजनेबल है और दिस पैलेट लुक्स वेरी नाइस. बट आई एम गोइंग टू गिव दिस पैलेट जो कि इसको यूज़ करे. ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरे पास पड़ा रहेगा तो मैं इसको पढ़ा ही रहेगा. मैं इसको कभी यूज़ नहीं करूँगी. जितने मेरे पास कलेक्शन है आई एम गोइंग टू यूज़ द पैलेट जो कि मैं यूज़ कर चुकी हूँ और जो कि थोड़ी हाइब्रिड पैलेट्स हैं. सो आई एम गिविंग दिस अवे. सो नेक्स्ट कम दिस बेरी एम पैलेट और ये उनकी 40th बर्थडे पे रिलीज हुआ था पैलेट. इट्स लिमिटेड एडिशन 40 पैन आई शेडो पैलेट और इसके कलर स्टोरी बहुत. ये पैलेट आया था 2022 में और बेरियम ब्रांड जो रिलीज़ हुआ था 1982 में हुआ था. सो ये आई थिंक इन्होंने नेम्स जो लिखे हैं सारे अपने कुछ स्पेसिफिक स्पेशल इवेंट्स की वजह से लिखे हैं और स्पेशल लॉन्चेस की वजह से लिखे हैं. सो आई थिंक दैट्स वेरी नाइस और बहुत ज़बरदस्त है.
बट दिस इज़ ऑल्सो न्यू और आई हैवंट यूज दिस. इसके बारे में मैंने बहुत सोचा था कि आई शुड कीप दिस पैलेट बिकॉज इट्स वेरी नाइस. इसके अंदर जो इनग्रेविंग हुई हुई है वो बहुत प्यारी है, बट आई थिंक इसको मुझसे ज़्यादा कोई ज़्यादा अच्छा यूज़ कर सकेगा. सो आई एम जस्ट बिकॉज ऑफ दैट रीजन आई एम गिविंग दिस अवे. सो देन कम्स दीज मेकअप ऑब्सेशन पैलेट्स. ये पैलेट्स मैंने खुद लिए थे और बहुत शौक से लिए थे, बट मैंने इनको एक दफ़ा भी लिटरली यूज़ नहीं किया हुआ. प्रॉब्ली इनको मेरे नेल्स कहीं अंदर लगे हुए हैं या कुछ ऐसे हुआ है, मेरे ड्रॉअर में पड़े पड़े कुछ इनको हो गया है, बट दीज आर लिटरली न्यू पैलेट्स. और ये इनको मैं इसीलिए दे रही हूँ क्योंकि मैं इनको यूज़ नहीं करूँगी. आई हैव सो मच पैलेट्स इन माई कलेक्शन, सो दैट्स वाई आई एम गिविंग दीज अवे. सो या दीज आर गोइंग. नेक्स्ट आर दीज आई हार्ट रेवोल्यूशन पैलेट्स इन देयर चॉकलेट एडिशन. और दिस इज देयर ब्लशर वन एंड दिस इज देयर वाइट चॉकलेट वन. इसके ये बहुत पुराने, लिटरली जब मैंने मेकअप नया स्टार्ट किया था करना तब मैंने लिए हुए थे और इनको मैंने अच्छा खासा यूज़ किया हुआ है. सो एंड दिस वन इज देयर डार्क चॉकलेट वन और दे लिटरली स्मेल्स लाइक चॉकलेट. द शेड्स आर प्रिटी, द पिगमेंटेशन इज परफेक्ट, द फॉर्मूला इज राइट. आई एम गिविंग दीज अवे प्रॉब्ली बिकॉज के ये बहुत पुराने हैं और ये पुराने हैं और मैं इनको यूज़ नहीं करूँगी, मेरे पड़े रहेंगे ड्रॉअर में. सो या दीज आर गोइंग. ये पैलेट मैंने लिया था जस्ट बिकॉज ऑफ दिस इट्स पैकेजिंग. इट्स द किको मिलानो पैलेट इन हॉलीडे जिम एंड फॉर एवर ग्लैम. दिस इज सच अ क्यूट पैलेट और ये एवरीडे वेयर के लिए बहुत प्यारा है. पिगमेंटेशन भी बहुत प्यारी है. लेट मी सॉर्च दीज टू शेड्स फॉर यू. दीज आर सो सो प्रिटी. और अगर आपने डे टू नाइट ग्लैम के लिए कोई मेकअप यूज़ करना है तो यू कैन यूज़ दिस पैलेट. और ये बहुत ईजी टू कैरी भी है, बट आई एम गिविंग दिस अवे क्योंकि मेरे पास न्यू पैलेट्स बहुत सारे आ गए हैं जो कि इसी साइज में बहुत ट्रेवल फ्रेंडली हैं. सो आई एम गिविंग दिस टू समवन जो कि इसका बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करे बिकॉज इट्स अ ब्यूटीफुल पैलेट. हाइमिश का ये पैलेट जो कि है ग्लिटर आई शेडो पैलेट इन कोरल बेरी और ये मुझे PR में आया था, बट इसको मैंने कोई कभी यूज़ नहीं किया क्योंकि इसकी कलर स्टोरी मेरी लाइकिंग से हटके है और ये थोड़ा लाइक मेच्योर स्किन पे शेड ज़्यादा सूट करते हैं एज़ कम्पेयर टू माई स्किन. सो द ग्लिटर्स आर ब्यूटीफुल, वेरी फाइनली मिल्ड ये एक्सेप्ट फॉर दिस वन. और बहुत प्यारी कलर स्टोरी है. सो आई एम गिविंग दिस अवे टू समवन जो कि इसको बहुत यूज़ करे. या आई एम गोना पोस्ट दिस ऑन माई स्टोर सो यू कैन चेक आउट दिस पैलेट एज वेल. सो या इट्स गोइंग. सो पिग्जी बाय पेट्रा का ये ग्लिटरी आई क्वाड मुझे PR में आया था और मैंने इसको लिटरली एक बार स्वॉच किए, बट द ग्लिटर्स आर नॉट गुड और बहुत चंकी हैं और आई डोंट नो इस पैलेट में से डॉल मेकअप की तरह स्मेल क्यों आती है. सो दिस वन इज़ गोइंग बिकॉज ऑफ दैट पर्पज. आई डोंट लाइक दिस पैलेट एट ऑल. ग्लिटर्स बहुत अजीब से लगते हैं और दिस इज़ गोइंग. दिस स्टीव लॉरेंट पैलेट इन वाइल्ड थिंग इज़ वेरी वेरी ब्यूटिफुल और इसके भी कूल टोन्ड हैं पैलेट के. और ये भी मैंने बहुत पहले यूज़ किया था. आई थिंक ये मुझे ग्लॉसी बॉक्स की सब्सक्रिप्शन में आया था. इसके पैन्स थोड़े छोटे हैं, लाइक अगर आप हाथ से कुछ इसको डिग इन करना चाहो तो छोटे हैं, बट द पिगमेंटेशन इज राइट. एंड द कलर स्टोरी, मैंने एक न्यू पैलेट लिया हुआ है YSL का, आई थिंक उसकी मिलती जुलती है. या मेरे पास नताशा डिनोना के पैलेट्स हैं उसकी तरह, उसके ग्लैम पैलेट की तरह थोड़ी बहुत कलर स्टोरी है. सो आई एम गोना गिव दिस अवे टू समवन हूज़ गोना यूज़ इट मोर. सो या दैट्स व्हाई दिस इज गोइंग. दिस पैलेट फ्रॉम रेवोल्यूशन, यू आर द रेवोल्यूशन इज़ अगेन. मैंने इसको यूज़ नहीं किया, ये मेरे ड्रॉअर में ऐसे ही पड़ा हुआ है, बट लाइक रेवोल्यूशन के पैलेट बहुत ज़बरदस्त होते हैं और आपकी आपको बहुत ईजिली लिड्स पे ग्लाइड करते हैं, बहुत स्मूथली ग्लाइड कर जाते हैं और शिमर. सो या दिस पैलेट इज़ गोइंग जस्ट बिकॉज ये बहुत प्यारा है और इसको कोई ऐसे ही बंदा यूज़ करे जो कि इसका बहुत फेयरली और जेन्युइनली इसको यूज़ करेगा. सो या इस पायल के लास्ट में ये दो पैलेट हैं फ्रॉम बेरी एम. दिस वन इज़ द वाइल्ड लाइफ एंड दिस वन इज हेजी सनसेट. इसकी कलर स्टोरी मेरे से लाइक मेरी लाइकिंग से हटके है और थोड़ी रेडिश पिंकिश टोन्स हैं इसमें. लिटरली मैंने लाइक कुछ स्वॉच भी नहीं किया हुआ, बट आई लाइक नेम्स है, बहुत प्यारे हैं. और बेरी एम एज अ ब्रांड मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे उसके PR प्रोडक्ट्स आते हैं तो दैट्स वाई मेरे पास बहुत प्रोडक्ट्स होते हैं उनके. सो या कंपेयरिंग दिस टू द प्राइस रेंज के लाइक पैलेट बहुत प्यारा है. पैलेट को भी देने का सेम रीज़न है कि मेरे पास इस तरह के बहुत सारे पैलेट्स हैं. और पैलेट में आप क्या देखते हो, सबसे पहले लाइट शेड्स देखते हो जिसमें आप ओवरऑल पूरी क्रीज पे लगाते हो एंड देन डार्कर टोन्स को आप अपने एंड ऑफ द क्रीज पे लगाते हो थोड़ा डेप्थ इफेक्ट देने के लिए. और फिर जो आपके ग्लिटर शेड्स होते हैं उसमें आप अपने फिंगर से बेशक टैप करते हो सेंटर ऑफ द लिड में या बिल्कुल इनर कॉर्नर में, आपको ये पैलेट्स आई शेडो पैलेट कर देते हो. तो इस पैलेट के लिहाज से, उस पर्पज के लिहाज से दिस पैलेट इज़ वेरी नाइस. और इसमें शेड्स, ये दो आउटर कॉर्नर के शेड्स, इनर कॉर्नर शेड्स एंड देन शिमर शेड्स आर वेरी नाइस. इससे आप लाइक 5 to 6 लुक्स ईजिली क्रिएट कर सकते हो. बट आई एम गिविंग दिस अवे क्योंकि मेरे पास इस तरह के बहुत सारे पैलेट्स हैं, बहुत ज़बरदस्त कलर स्टोरी है और बहुत अच्छा इसका यूज़ हो सकता है.